फ्लू और कॉमन कोल्ड दिखने में सेम लगते हैं, लेकिन असल में इनमें फर्क है। कोल्ड, स्नीजिंग, रनी नोज, माइल्ड कॉफ, फ्लू, हाई फीवर, बॉडी एक, फटीग। कोल्ड सिम्टम्स धीरे धीरे आते हैं, यूजुअली माइल्ड रहते हैं। फ्लू सिम्टम्स अचानक आते हैं, ज्यादा सीवियर होते हैं और रिकवरी लंबी होती है। अब जानते हैं प्रिवेंशन के आसान तरीके। रेगुलर हैंड वॉश, मास्क इन पब्लिक प्लेसेस, सीजनल वैक्सीनेशन, हेल्थी डाइट प्लस प्रॉपर रेस्ट। अपनी हेल्थ को इग्नोर मत करें। फ्लू या कोल्ड के सिम्टम्स दिखें तो डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें।